आज की वीडियो में 1 लाख से भी कम का पीसी बिल्ड दिखाऊंगा आपको, बढ़िया गेमिंग एडिटिंग करा देगा। ग्राफिक कार्ड 5060 यूज करा। ये प्रोडक्ट की बात करते हैं। प्रोसेसर यूज करें इंटेल कोर अल्ट्रा 5 225 है, 10 को 10 थ्रेड की परफॉर्मेंस के साथ में। मदरबोर्ड यूज करें MSI का B860 MB वाईफाई ब्लूटूथ इनबिल्ट 2 रैम स्लॉट के साथ में। 16 GB की DDR5 रैम यूज करें, 5200 मेगाहर्ट्ज में G-Skill की। 512 GB NVMe SSD यूज करें स्टोरेज के लिए। RTX का 5060 ग्राफिक कार्ड यूज करें 8 GB का, जो कि बहुत ही लेटेस्ट है और बहुत ज्यादा लोगों की क्वायरी भी आती है इसके लिए। पावर सप्लाई यूज करें गीगाबाइट की 80+ सिल्वर 650 वोट की। एंड कैबिनेट 4 फैन ARGB, कलर अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो, मन चाहे कलर कर सकते हो। टोटल बिल्ड की कॉस्ट जो पड़ेगी वो पड़ेगी आपको 96,000 रुपीज। अगर आपको भी कोई पीसी बिल्ड कराना है तो कॉन्टेक्ट कर सकते हो दिए गए नंबर पर, रिक्स ऑफ इंडिया से।